क्या समस्या लेके आई, सब लोग सुन रहे हैं। गुरुजी मेरे कान में ना 6-7 महीने से बहुत आवाज़ आ रहा है। पढ़िए, पकड़िए नहीं, इसको देखना है। हेमलता कुमारी नाम है, पिता का नाम कामेश्वर सिंह है, माँ का नाम सुशीला देवी है। कान पर आवाज़ आती है, मरने का विचार ज़्यादा आता है, गाली गलौच कान में सुनाई देती रहती हैं। आपके ऊपर यक्षिणी का चक्कर है, तत्काल लाभ होगा, आशीर्वाद है, लेकिन 7 महीने लगेंगे। कभी कभी झन्नाट कान में रहेगी, क्योंकि आपके कान की पर्दे में भी हल्का माइनर छेद है, जिसके कारण से भी ब्रेन की गतिविधियों को तोड़ मड़ोड़ कर आवाज़ सुनाई देती है। समाधान होगा, आशीर्वाद है। आपने कोई कन पचासनी या किसी साधना को जागृत करने का प्रयास किया था, किसी गुरु के सानिध्य में रहकर? तुम्हारे घर में सबको सुनाई देती है? मेरी माँ को दिक्कत है 20 ईयर से। तो मैं बोल रहा हूँ, तो ये यक्षिणी जागृत की गई है, उसने कान के पर्दे फाड़ दिए सबके।